अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते। भाई जो आपके सामने ये टैबलेट रखी हैं, भाई मैं आपको आज बताता हूँ ये किस चीज़ में काम आती है। भाई जैसे कबूतर को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और भाई कबूतर मुँह भी फाड़ता कई बार। आप समझते हैं कुछ ज़्यादा बड़ी बीमारी होगी कबूतर को, पर उसके लिए बहुत अच्छी टैबलेट है। भाई मैं आपको बताता हूँ कैसे देनी है। भाई इसमें से तो कर लें आप 4 हिस्से। इसमें जैसे निशान दिख रहा भाई, ये देखो 4 हिस्से कर लेने हैं भाई इसके। और भाई इसमें से पूरी टैबलेट भाई एक चौथा हिस्सा इसका, और ये पूरी टैबलेट भाई बच्चा हो छोटा या बड़ा कबूतर हो, भाई सुबह शाम देनी है। और भाई खांसी, नज़ला, ज़ुकाम भाई एकदम मैं बता रहा हूँ भाई गारंटी से 1 दिन के अंदर आपको फ़र्क दिख जाएगा भाई। और खैर भाई 1 दिन में भी ठीक हो जाएगा बहुत सा, तो भाई किसी को 2 दिन लेंगे भाई 2 दिन तक भाई फिट हो जाएगा। भाई अगर आप ऐसी वैसी दवा देते हो और दूसरी और आपका कबूतर मर जाता है इस बीमारी में, तो भाई ये मैं नहीं कह सकता। भाई जो मैंने अपने कबूतरों पर आजमा रखी है टैबलेट, भाई जो भाई मुझसे पूछता है भाई मैं ये बताता हूँ। और भाई ये एल्थ्रोसिन 250 mg है भाई, इसको देखो आप, एल्थ्रोसिन 250 mg ये भी। और भाई ये बेटनासोल है भाई। भाई इसमें से 4 हिस्से कर लेने हैं आपको। और भाई ये तो पूरी एक देनी है ये वाली। भाई मैं गारंटी से कहता हूँ भाई आपका कबूतर नज़ला, खांसी, जुकाम भाई एकदम फिट कर देगा। भाई आप उल्टी सीधी दवा देते हो भाई वो ठीक नहीं हो पाता भाई, उस बीमारी में कबूतर बिगड़ जाता है। और भाई बहुत सा कबूतर देखो भाई, तुम अपने टूर्नामेंट के लिए तैयार करते हो उड़ान के लिए, तो भाई कभी कभार गर्मी से जो मुँह फाड़ने लगता है भाई, वैसे भी जैसे उड़ा के उतारो भाई अगले दिन भाई मुँह फाड़ रहेगा ज़्यादा से ज़्यादा। आप सोचो कुछ सबसे बड़ी बीमारी होगी भाई। वैसे बीमारी कुछ नहीं होती भाई, भाई वो बस कुछ दिक्कत है कबूतर के लिए, जो खाना वाना डाइजेस्ट नहीं कर पाता। भाई मैं आपको बताता हूँ, आप इसमें से भी वही चौथा हिस्सा देना और एक टैबलेट भाई देकर उसे 15-20 मिनट धूप में बैठा देना, भाई आपका कबूतर फिट हो जाएगा। और भाई आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, और भाई घंटी दबा दें, घंटे वाला बटन दबा दें भाई, लाइक करें। जो मेरी आने वाली वीडियो है नई, भाई आपके पास जल्द से जल्द पहुँच सके। और भाई आपको किसी भी बीमारी के बारे में कुछ पूछना हो, भाई मेरे नंबर स्क्रीन पे ही रहेगा, स्क्रीन पे दे दूंगा नंबर अपना। भाई व्हाट्सएप पे मुझे कॉल कर सकता है, वैसे मैसेज कर सकता है भाई किसी भी बीमारी में, या भाई कबूतर के बारे में कैसे पूछ सकता है भाई। भाई मैं वीडियो इतने दिन में डाल रहा हूँ भाई, कुछ बात थी। अब भाई मेरी वीडियो डेली आएगी, और भाई आप भाइयों के लिए मैं डेली नई नई वीडियो लाता रहूँगा। और सारी टैबलेट के बारे में भाई, कबूतर में कोई सी भी बीमारी से भाई आपको मैं बताता रहूँगा। भाई ये देखो एक बार और देख लो, एल्थ्रोसिन 250 mg, ये बेटनासोल भाई इसमें से 4 हिस्से कर लेने हैं, 4 चौथा हिस्सा इसमें से, और एक बेटनासोल। भाई सुबह शाम अपने बच्चों को, या कबूतर हो भाई सोचता भाई बच्चे को नहीं देना, भाई कबूतर को नहीं, भाई छोटा बच्चा भी हो ना इतना सा, जो मतलब जिसमें पन्ने जमते, आप भाई उसको भी ऐसे देने से बता रहा हूँ भाई। आपके सामने रिजल्ट आएगा भाई, कहेगा आप किसी भाई ने कुछ बताया था। भाई कोई कैसी बताता है कोई कैसी, मैं वो नहीं समझता। मैं भाई पहले अपने कबूतर पर आजमाता हूँ भाई उससे। और भाई मेरी आने वाली वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुँच सके, भाई आप सब्सक्राइब कर दें चैनल को, और लाइक कर दें, और भाई घंटे दबा दें। थैंक यू भाई।